हाय फ्रेंड्स, मेरे पास ये डिब्बा था जो कि बिल्कुल खाली हो चुका था। तो मैंने सोचा चलो इससे कुछ बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं उसको कुछ इस तरीके से चार्ट पेपर लेके पिंक कलर का, उसके बाद मैं उसको उसके साइज के अकॉर्डिंग कट करके फिर उसके ऊपर लगा रही हूँ। यहाँ पे मुझे ग्लू लगाने में बहुत मज़ा आ रहा था, ऐसे लग रहा था मैं कुछ ड्रॉ कर रही हूँ। उसके बाद मैं उसको एक कार्डबोर्ड से पूरे एरिया में ब्लेंड कर रही थी। उसके बाद मैं इस चार्ट पेपर को इस पे लगा रही हूँ। इसको करने के बाद भी मुझे बहुत मज़ा आया था। मैं इसके ऊपर बार बार अपना हाथ रगड़ रही थी, देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद इसके इस वाले पार्ट को भी हम लोग कर देंगे कवर। फिर पूरे बॉक्स को कवर करके अंदर का एरिया में छोड़ रही हूँ, ऐसे बाहर से पूरे को कवर करके हम लोग। फिर मैं इसको कुछ डेकोरेट करने के लिए यहाँ पे 3 फ्लावर्स लगा रही हूँ, एक रेड कलर की, एक मैरून कलर की और एक नियॉन कलर की। तो इन तीनों फ्लावर्स को लगाने के बाद मैंने यहाँ पे लीव्स लगाई है। इन दोनों का वीडियो मैंने डाला है, आप लोग जाके देख लेना मेरे चैनल पे। और ये है हमारा फाइनल लुक। मैं ग्लिटर डालते वक्त रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी, भूल गई थी। तो ये था हमारा फाइनल लुक, जिसको हम कुछ भी इसमें रख सकते हैं। और मुझे नहीं पता सच में कि मैं अब इसको कब यूज़ करने वाली हूँ, लेकिन यूज़ तो आ ही जाएगा। तो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।